अभी जैसे कि हम राइस रिजॉर्ट रेसिडेंसेस की रिजॉर्ट विला की साइट पर हमने देखा, 2-3 स्ट्रीट्स देखी, कंस्ट्रक्शन साइट देखी। अब मैं आपको दिखाता हूँ अपने क्लब हाउस की वर्किंग। आप जैसे कि यहाँ पर राफ्टिंग देख पा रहे हैं कि मैं राफ्टिंग कर रहा हूँ यहाँ पर। राफ्ट पूरा बेस तैयार हो गया मेरे क्लब हाउस का लगभग। तो बेसिकली ये आपके लिए सिर्फ कंस्ट्रक्शन अपडेट था कि मेरी कहाँ कहाँ कंस्ट्रक्शन कितनी पूरे टाउनशिप में कहाँ कहाँ मेरी कंस्ट्रक्शन चल रही है। तो जैसे कि आपने टोटल मेरा जितनी भी यूनिट्स देखी, टोटल 126 यूनिट्स है मेरे फेज़ 1 के अंदर। रिजॉर्ट मिलाकर फेज़ 1 126 यूनिट्स, सभी यूनिट्स में मतलब कि काम चल रहा है, कोई भी यूनिट रुकी हुई नहीं है। और अगर इसके पोजीशन की मैं बात करता हूँ तो मैक्सिमम 5 और 6 मंथ्स के अंदर इसका पोजीशन है। अब जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम दूसरी स्ट्रीट पर खड़े हैं रिजॉर्ट विलास की। अभी आप इस स्ट्रीट को देखते हैं तो सभी मतलब कि जितने विलास हैं ऑलमोस्ट सभी का सुपर स्ट्रक्चर का स्टेज पूरा हो चुका है। सभी अपने सुपर स्ट्रक्चर स्टेज पर आ गए। आप खुद देख सकते हैं क्या स्टेटस है इस साइट की वर्किंग का। जैसे कि हम दूसरी स्ट्रीट पर आगे खड़े हो गए हैं। ये हमारे टाइप 1 टाइप 2 के विलास हैं। आप यहाँ भी देख सकते हैं कि सभी जितनी भी मतलब कि इसी स्ट्रीट पर विलास हैं सभी पर वर्किंग स्टार्ट। कोई भी एक भी विला होल्ड पर है। वाले विलास को देख पा रहे हो कि ये विलास की जो अभी सुपर स्ट्रक्चर है वो कंप्लीट हो चुका है और आज के टाइम में मैं इसके आउटर फसाड पे वर्किंग कर रहा हूँ। तो ये बेसिकली दिखाने का सिर्फ यही मकसद था कि इसके अलावा जितनी भी यूनिट्स हैं जिनके आउटर मतलब कि सुपर स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है, उनके सभी आउटर फसाड पे ही वर्किंग स्टार्ट हो चुकी है। तो इसके बाद हम चलते हैं फेज़ 1 की लास्ट स्ट्रीट पर, जहाँ पे हमारे टाइप 1 के विलास आ जाते हैं। एक बार चल के उसको देखते हैं। पा रहे हैं कि हमारी लास्ट स्ट्रीट आ गई है बेसिकली, मेरे फेज़ 1 की लास्ट स्ट्रीट जिसमें टाइप 1 के विलास हैं। आज इसकी शटरिंग खोली जा रही है लैंटर की, जैसे कि आप देख सकते हैं।